अगर आपका बैकयार्ड देखने में किसी ऑयल स्पिल जैसा लगता है तो आपकी किस्मत अच्छी है। मिलिए अल्टीमेट इको फ्रेंडली क्लीनअप क्रू से। बायोरिमीडिएशन एक ऐसा प्रोसेस है जहां लिविंग ऑर्गेनिजम्स जैसे बैक्टीरिया, फंजाई और प्लांट्स हार्मफुल पोल्यूटेंट्स को क्लीन अप करते हैं। प्रिटी कूल राइट? इमेजिन करो बैक्टीरिया ऑयल स्पिल्स को खा रहे हैं या सनफ्लावर सॉइल से टॉक्सिक मेटल सोक कर रहे हैं। यहाँ तक कि मशरूम्स भी इसमें एक्शन लेते हैं और कॉम्प्लेक्स पोल्यूटेंट्स को ब्रेक डाउन करते हैं। इसके डिफरेंट टाइप्स हैं। माइक्रोबियल बायोरिमीडिएशन में बैक्टीरिया यूज होते हैं, फाइटोरिमीडिएशन में प्लांट्स यूज होते हैं और माइक्रोरिमीडिएशन में फंजाई यूज होते हैं। हर मेथड का अपना सुपर पावर है। बायोरिमीडिएशन इको फ्रेंडली है, कॉस्ट इफेक्टिव है और नेचुरली काम करता है बिना किसी हार्मफुल केमिकल्स के। ये ऐसा है जैसे एक टाइनी इनविजिबल आर्मी हमारी दुनिया क्लीन अप कर रही हो। तो अगली बार जब आप पोल्यूशन के बारे में सुने तो याद रखना, हमारे प्लैनेट के पास कुछ अमेजिंग नेचुरल हेल्पर्स हैं। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू बायो बाय प्रिटी फॉर मोर कूल साइंस फैक्ट्स।